Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear students, thank you very much for joining me today's session. My name is Hamid Asir, and on behalf of the Institute of Freelancing and PAF Finishing School, I welcome you all. Today's session is again is a very much productive and creative session. Just maybe we are going to create different type of patterns, starting from simple se lekar thode se complex tak. Us sare ke sare we will create first and then we will try to apply on different cloths jo ke hamare paas ek article different articles chal rahi hain unme male and female and kids wali clothing wo sari apart from this today's session will be I'll be sharing a lot of different graphical elements with you because now you are in a position jahan se as you have shown some of the work in your assignments and jo whatsapp pe aapne share kiye the that was one of the classical example of the work which you have done and I think it's a very good time that I should share all of those libraries to you and unme se at least different libraries mein se kuch na kuch aapke sath share karu so that ke aap usko utilize karte hue you can start up your creativity work so that's our today's session so how to create a pattern is there anyone who knows what does this mean pattern and what is the importance of these patterns and why it is very much important in the fashion industry I think very clear as its of name that usually what has happened is ke jab bhi aap koi design ya being fashion designer jab koi aap art create karte hain and once you send it to the plants jahan pe ye sara kuch digital printing ke upar process mein se guzar hota hai and if it gets through the logical order se ye ek process mein se guzarte hue jab end user tak pahunchta hai and he gets the feed you get the feedback from that this color scheming along with this kind of graphics that is very much popular and this can give you a lot of success this article can give you a lot of success because it is more attractive and it is more appealing so it is all a business kind of venture just ki wajah se this kind of creative work from the fashion designers from the pattern designers ye all the time daily ke hisab se continuously chalta rehta hai right so as you can see in the background bada crystal clear aapko nazar aa jayega that how can we create this sort of patterns using photoshop ya using illustrators ab again I'm restricted to this because these are the universal standard softwares right iske ilawa if you find anyone more good ya more creative to aap zarur usko istemal kare so I am very much comfortable with these two softwares as it is universal standard so regardless it is easier or difficult I'll be stick with this and I would recommend all of my promising students that ki agar aap ye do softwares use karenge to that is good enough for your lifetime if you want to become a successful fashion designer so let's start up our first initial work yahan se kahan se hum basically ye work start karte hain so isko main karta hu thodi der ke liye minimize ya let's suppose minimize right and let's start creating our pattern again jis tarah humne baki sara kuch start kiya tha bilkul aise hi jaake files in create a new document एंड पैटर्न के लिए यूजुअली हम लोग ये करते हैं दैट वी स्टार्ट अप विद अ स्मॉलर साइज की हाइट विड्थ से हम स्टार्ट करते हैं सो पिक्सल वाइज या इंचेस वाइज जो भी आपके लिए कंफर्टेबल हो आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं एंड लेट्स स्टार्ट द इनिशियल साइज पिक्सल साइज चले कर लेते हैं ताकि ज्यादा कंपेरेटिवली इंचेस वाला पहले हम एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं इस दफा पिक्सल्स वाला कर लेते हैं सो लेट्स मेक ए 200 by 200 या 250 by 200 या जिस तरह का भी एंड 72 रेजोल्यूशन अभी लेकिन इन फैक्ट इन एक्चुअल जब आप स्टार्ट करेंगे रेजोल्यूशन शुड बी 300 दैट विल गिव यू अ लॉट ऑफ बेटर क्वालिटी लेकिन एज वी आर नॉट ट्राइंग राइट नाउ कि हम इसको किसी पब्लिशिंग या प्रिंटिंग के लिए किसी मशीन के ऊपर भिजवाना है इसलिए वी आर जस्ट प्रैक्टिसिंग सो फॉर द इजियर ओपनिंग एंड अप्लाइंग कलर्स फॉर ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग्स रेजोल्यूशन शुड बी 72 And the color should not be grayscale. We are talking about RGB colors, basic red, green, blue colors, or CMYK colors. जो इनमें से आप use करना चाहें आप use कर सकते हैं. And we press OK. So here it is the small document which pops up. अच्छा जी इसके ऊपर आपने एक possibility ये है कि आप कोई भी एक simple graphics, कोई भी एक element आप apply करें.
और उसको सबसे पहले उसे पैटर्न सेव करो, राइट। फॉर एग्जाम्पल टू गिव यू अ सिंपल आइडिया, लेट सपोज लेट मी प्लेस सम काइंड ऑफ फ्लावर इन दिस, राइट, एंड दिस इज ओके, एंड लेट मी पुट अ काइंड ऑफ, बल्कि इसको ड्रॉप शेडो करने की भी जरूरत नहीं है, ओके, लेट मी पुट इट दिस वे, इसका मैं करता हूँ बैकग्राउंड ऑफ यूजली बिकॉज इट ऑलवेज गेट प्रिंटेड ऑन डिफरेंट कलर स्कीम्स, सो यू मस्ट हैव टू बी वेरी मच प्रिसाइज कि अगर ये ब्लैक के ऊपर होगा तो फिर कैसा लगेगा। लेट मी सी कि अगर ये ब्लैक के ऊपर आएगा तो आई थिंक दिस वुड लुक ओके, अगर ये व्हाइट के ऊपर, व्हाइट क्लॉथ के ऊपर प्रिंट होगा तो स्टिल दिस लुक्स ओके, बट इफ यू थिंक दिस इज बिट टूवर्ड्स द लोअर साइड या थोड़ा सा डाइंग हो रहा है, इसका कलर डिम हो रहा है, सो व्हाट यू कैन डू इज फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट यू जस्ट गो टू दिस इमेज एंड एडजस्टमेंट्स पर आके इसको ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट थोड़ा सा आप हाईलाइट्स इसको ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है, कंट्रास्ट थोड़ा सा white, oh sorry, my background when selected layers black or white, let's select the appropriate layer and then go to this image and adjustments, okay, so that means we have to first rasterize this layer and then uske baad image adjustments, brightness and all those kind of things, theek hai, ye dekhiye brightness ko thoda sa increase kar le and contrast ko bhi thoda sa dying ya jis taraf bhi leke jana chahte hain aap thoda sa is tarah kar le. Now what is this okay, agar ye, if this works perfectly fine, so there's no problem as far as the black is concerned, black ke upar bhi ye bilkul theek nazar aayega and white ke upar bhi jo basic colors hai aapke upar ye bilkul theek nazar aayega. Apart from this, usually we get started from ki hum iski teen layers create karte hain and we start up with the basic three colors. One is the blue, blue ke upar blue ka background bana lete hain and we took this blue color from here and basic blue color lightish sa, so that के ब्लू के ऊपर इट्स ओके परफेक्टली फाइन, देन हम इसको ऑफ कर लेते हैं, इसके ऊपर हम रेड का कलर लेते हैं, रेड के कलर्स के ऊपर इसको अप्लाई करते हैं, दिस वर्क परफेक्टली फाइन, ठीक है जी, इसके बाद इसको भी ऑफ करते हैं और द थर्ड वन इज रेड और ग्रीन, ग्रीन इज वेयर सम है, ओके जी, सो दिस इज एप्लीकेबल एंड दैट्स परफेक्टली फाइन, सब लेयर्स के ऊपर this is perfectly fine. So, agar that is very much your choice. Agar inko utha ke aap ek folder mein rakh le alada se, so that's okay. Nahi to otherwise, this is just to give you one kind of geek ya thoda sa trick main de raha hu taki aapko basic idea ho ki jab hum basically start karte hain to kaise start karte hain. So the first one is this. Ya let's suppose isi ke sath hum ek aur create karte hain, lekin abhi zyada complex nahi karte. And we go straight away to the edit and define pattern. Theek hai? डिफाइन पैटर्न पे जाके इसको हम एज एन पैटर्न डिफाइन करते हैं, कोई भी नाम इसे दे देंगे एंड प्रेस ओके एंड दैट्स द पैटर्न. अब आप जाएं वापस क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट, यहां से देयर इज अ टेक्निकल वर्क व्हिच स्टार्ट्स बाय डिफॉल्ट. इफ यू रिमेम्बर कि अगर तो आपने पूरी फुल लेंथ के ऊपर अगर आपने लेट सपोज कोई टेक्सटाइल मिल है उसको आप भिजवा रहे हैं जिसने थाउजेंड्स ऑफ टेन थाउजेंड्स ऑफ मीटर्स में उसको प्रोड्यूस करना है, then you must have to go to a longer page size, jo bhi wo aapko height and width batayenge, let's suppose that is 2000 by 1000 maybe, ya 2000 by 3000, jo bhi size wo batayenge, and you have to apply the pattern. Apply kis tarah pattern karke dekhna hai aapne, bada simple, as gradient jis tarah aapko pata tha, gradient ke sath there's a paint bucket jo last time humne select kiya tha, paint bucket ko select kare to usually this is by default option pops up. आप इस फोर राउंड के बजाय जाके पैटर्न सेलेक्ट करें और जो पैटर्न आपने अभी बनाया वो क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक कर दें, हियर इट इज द डिफॉल्ट पैटर्न. लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ यहाँ पे, ये प्रॉब्लम ये हुआ कि इट्स अ ग्रे काइंड ऑफ जो हमने ओपन किया, सो लेट्स क्लोज दिस वन, क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट एंड इंस्टेड ऑफ ग्रे आरजीबी 8GB या व्हाटएवर जिस भी साइज का 2000 by 1000 साइज का पिक्सल साइज का एक आप आर्टबोर्ड ओपन करते हैं और उस पर करते हैं क्लिक. सो हियर इट इज इफ कंप्लीट पैटर्न, ठीक है, ये हो गया सिंपल वे ऑफ पैटर्न. अब इसको करते हैं क्लोज, दैट वाज नॉट व्हाट द एम वाज, ठीक है जी. अब हम इसको थोड़ा सा मोर कॉम्प्लेक्स, मोर डिटेल ओरिएंटेड करते हैं, वो कैसे, लेट मी हाइड दिस वन या लेयर को ऑफ करता हूं. इसी में मैं व्यू से जाके अमन सिद्दीकी प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. अच्छा जी, अब मैं जाके कंट्रोल प्लस आर
व्यू से जाके रूलर्स को ओपन करता हूँ एंड बाय डिफॉल्ट रूलर्स को मैं करता हूँ सेंटर में प्लेस। ठीक है, जैसे ही मैं इसके सेंटर के पास आऊंगा ये ऑटोमेटिकली इसके साथ स्नैप हो जाएगा, लाइक इस तरह ये देखे स्नैप हो चुका है। एंड इसी तरह ही मैं इसको उठा के लाऊंगा वर्टिकली इसको, ये स्नैप, ये स्नैप, राइट। सो दैट मीन्स दिस इज द सेंटर पॉइंट, राइट। इसके बाद अब हम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स पैटर्न, इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर द सिंपल स्ट्रेटन फ्लावर डिजाइन, हम आप इसको वन स्टेप मोर कॉम्प्लेक्स करते हैं। मोर कॉम्प्लेक्स करने के लिए देर आर सो मेनी वेज। वन इज कि आप जाएं कस्टम शेप्स के ऊपर, कस्टम शेप्स से आप जाके शेप्स को ओपन करें। एंड इन आवर लास्ट क्लास आई टोल्ड यू दिस कि आपने कैसे क्रिएट करना है। फॉर एग्जांपल इनमें से आप कोई भी ऐसा पैटर्न विच यू थिंक इज मोर अपीलिंग, मोर गुड, आप उसको पिक करें। ये आपने लेट्स सपोज चूज किया एंड यहाँ पे प्लेस किया ऑलमोस्ट इन दिस एरिया विद द शिफ्ट की, राइट। सो दैट मीन्स वन, थोड़ा सा मैं करता हूँ जूम इन ताकि आपको कंट्रोल प्लस जीरो से, सॉरी, That's the outcome. So that means कि ये थोड़ा सा यहाँ से बाहर हो गया। So मैं इसको pick करके थोड़ा सा इसके अंदर ले आता हूँ ताकि ये हमें यहाँ से इसके साथ ये conflict ना करे। ठीक है, अब इसका तरीका ये है कि further अगर आप इसको align करना चाहते हैं उसके साथ तो बड़ा simple है। Let's complete this one. आप जाके इतना सा area को करें select, जिस तरह आपने ये अपने marks लगाए इनके साथ, एंड मूव टूल से जाके ऑटोमेटिकली इसको और इसको सिलेक्ट करें। ये ऑटोमेटिकली सेंटर में प्लेस हो चुका है इसको, ठीक है जी। नाउ कंट्रोल डी इज फॉर डी सिलेक्ट, ऑटोमेटिकली ये प्लेस हो गया। नाउ यू हैव टू ऑप्शंस, इसी की कॉपी बनाएं, एक डिफाइन करें और यहाँ से जाएं दोबारा प्लेस करें और दूसरा बनाना शुरू करें। वेरी मच योर चॉइस। या हम ये काम करते हैं कि इसी की कॉपी बनाते हैं और हर को डिफरेंट कर, ठीक है जी। सो शिफ्ट की के साथ मैं इसको उठा के ले आता हूँ इधर, ठीक है। नाउ इट इज नॉट इन द सेंटर ऑफ दिस, सो इट्स बेटर के लेट्स मेक इट अ सेंटर। वो कैसे करना है, अगेन लेट्स मूव टू दिस मार्की टूल, रेक्टेंगल मार्की टूल। इतना सा एरिया आप ऑटोमेटिकली ये स्टिक कर जाएगा इसके साथ, क्योंकि ये आपने रूलर्स प्लेस किए हुए हैं इसके साथ। अब आप जाए मूव टूल के ऊपर और उसको सेंटर अलाइन और इस पे से ये सेंटर, ठीक है जी। आप ये देखें यहाँ से ऑटोमेटिकली सेट हो गया। डन, कंट्रोल प्लस डी से डी सेलेक्ट, इसको कर दें। अब आप कोई और कलर, लेट सपोज हम इसको कर देते हैं इंस्टेड ऑफ ग्रीन हम इसको कर देते हैं येलो कलर, ठीक है, या चले रेड कलर, डार्क रेड कलर कर देते हैं। एंड आल प्लस बैक स्पेस, दैट मीन्स रेड। अब आप इन दोनों को पकड़ें शिफ्ट की के साथ, दोनों को सिलेक्ट करें और ड्रैग करके लाएं न्यू के ऊपर। Here it is, then another copy. अब आप दोनों को पकड़े और उठा के पीछे, ठीक है जी। Let's suppose, let's assume कि now we are almost center, but still we are not center, so there is no problem. That's not the center. जिस तरह मैंने तरीका बताया इसको सेंटर करने के लिए, अगेन गो टू दिस, लेट्स ऑटोमेटिकली ये स्टिक कर जाएगा उसके साथ एंड मूव टूल से जाके दिस वन एंड दिस वन, राइट। कंट्रोल प्लस डी एंड द कलर शुड बी, इसका कलर जो भी आप रखना चाहें यहाँ से जाके कलर कोई और चूज करने, लेट्स सपोज ब्लू चूज कर लेते हैं, ओके। एंड ऑल प्लस बैकस्पेस, सो दैट्स द ब्लू कलर। नाउ द फोर्थ वन इज व्हिच वन, दिस इज द फोर्थ कलर, ओके। पहले इसको करें द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इसको करें अलाइन। अलाइन करने के लिए वापस इस पे जाएं और मार्की टूल से इसको करें सेलेक्ट। बहुत सिंपल, सेलेक्ट करने के बाद मूव टूल पे क्लिक करके इन दो चीजों को, दैट्स द परफेक्ट अलाइनमेंट। अब इसको कर दे आप जो मर्जी है कलर, लेट, ठीक है जी। यस, लेयर सिलेक्टेड, यहां से कलर चेंज, लेट्स सपोज द येलो वन इज नॉट प्रेजेंट हियर, सो लेट्स कंसीडर दिस वन एंड ऑल्ट प्लस बैक स्पेस, सो हियर इट इज द येलो वन, ठीक है जी। अब आप येलो कलर, येलो, ब्लू, ग्रीन एंड जो भी प्रेजेंट हो गया, फर्दर चॉइस इज योर्स कि आप इसको अंदर जाके फर्दर अगर आप करना चाहते हैं इनको भी चार चार कलर देना शुरू कर दो, ठीक है। एंड दैट इज अगेन थोड़ा सा डिटेल ओरिएंटेड वर्क है, अगर आप करना चाहें तो आप बड़े आराम से कर सकते हैं, ठीक है जी। सो लेट सपोज कि वी आर डन विद दिस, कंट्रोल प्लस, ये 269% हुआ हुआ, दैट्स वाई इट्स नॉट लुकिंग गुड। सो मैं करता हूँ कंट्रोल माइनस, दैट्स द 100%।
और इसको टू मेक इट अ लिटिल बिट मोर प्रोमिनेंट मैं इसको करता हूं ब्लेंडिंग शेप्स पे जाके हल्का सा स्ट्रोक, ये हल्का नहीं है, ये बहुत ज्यादा एक्चुअली वन. एंड इफ यू थिंक दैट्स ओके, दैट इज वेरी मच योर चॉइस, या स्ट्रोक के बजाय हम इसको सेटिंग कर सकते हैं. सेटिंग क्या करेगा, इसको थोड़ा सा मल्टीप्लाई या इस शेप में कर देगा, ठीक है. या आप ये डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स हैं, आप बेवल करें, इनर ग्लो, आउटर ग्लो, जिस तरह मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, ठीक है जी, इसको करें ओके. अब आइडियली स्पीकिंग ये जो एफेक्ट्स मींस एफेक्ट्स का जो ये आ रहा है एक आइकॉन, इसके ऊपर करें राइट क्लिक एंड लेट्स मेक अ कॉपी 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 लेयर स्टाइल, एंड जो जो बाकी जैसे हैं उसके ऊपर पेस्ट लेयर स्टाइल, एंड राइट क्लिक पेस्ट लेयर स्टाइल, एंड राइट क्लिक पेस्ट लेयर स्टाइल, ठीक है जी, ये चारों कॉपी हो गए. अब चॉइस इज योर्स, दैट्स द टाइम नाउ कि आप ये जो आपने ग्रिड्स लगाई है, रूलर्स लगाए हैं, इनको कर दें ऑफ. ऑफ करने का तरीका ये है कि इफ यू रिमेम्बर द कॉलन एंड सेमी कॉलन की एंटर की से दो वर्ड्स टूवर्ड्स द लेफ्ट साइड, एंटर की से वन इज द डबल कॉलन ब्रैकेट और उसके साथ प्रोबेबली कॉलन एंड सेमी कॉलन, कंट्रोल प्लस कॉलन क्लिक करें एंड हियर इट इज, इट्स गॉन, राइट, इट्स हाइड. लेकिन कंट्रोल के साथ दोबारा इसको क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली इट्स अपीयर्स, ठीक है, ये टेम्परेरीली हाइड हो जाती है. सो फॉर अ फर्स्ट लुक दिस इज लुकिंग ओके टू मी. सो लेट सपोज मैं जाता हूँ इसके ऊपर बैकग्राउंड को, अब मैं करता हूँ डी करके ब्लैक. सो ब्लैक के ऊपर डज इट लुक्स गुड, आई थिंक इट्स लुकिंग प्रीटी गुड. सो लेट मी अनडू दिस, मैं इस लेयर को बैकग्राउंड वाली लेयर को करता हूँ अब ऑफ, बिकॉज वी डोंट नीड दिस एनीमोर. लेट्स क्रिएट दिस वन पैटर्न, ओके, एडिट से जाके इसको करें डिफाइन पैटर्न एंड व्हाटएवर द नेम, जो भी आप इसको देना चाहें अपने नाम से, लेट्स सपोज पैटर्न वन, पैटर्न टू, या अपने अपने नाम से आप पैटर्न से सेव करते जाएं, माय पैटर्न फॉर दिस, माय पैटर्न फॉर दिस क्लाइंट, माय पैटर्न फॉर दिस क्लाइंट, समथिंग लाइक दिस, ठीक है जी, एंड प्रेस करें ओके एंड दैट्स वी आर डन. अब आप इसको करें मिनिमाइज, लेट्स क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट. न्यू डॉक्यूमेंट में Now you have to be very clear के आप जिस तरह मैं आपको बता रहा था, अगर तो आपके पास local आपके इन हाउस प्रेस है जहां पे आपके डिजाइन प्रिंट करवा सकते हैं, तो यू मस्ट हैव बीन नोइंग दैट व्हाट एग्जैक्टली इज द साइज ऑफ लेडीज शर्ट एंड व्हाट एग्जैक्टली इज द साइज ऑफ दुपट्टा साइज एंड द स्लीव साइज एंड द बॉटम साइज, ठीक है ना, ये सारी की सारी चीजें जो क्लॉथिंग्स हैं इनके साइजेस अब आपको पता है. लेट सपोज अगर आप लोकल कर रहे हैं तो आप उस साइज का, लेट्स अज्यूम के शर्ट साइज इज 39 लेंथ बाय 49 विड्थ, दैट इज द साइज आप इसका डॉक्यूमेंट ओपन कर लें. या लेट सपोज आप ये नहीं कर रहे हैं तो आप दुपट्टा का साइज विच इज 39 लेंथ बाय 96 विड्थ, आप इस साइज का एक डिफाइन करें प्रिंट साइज, और दैट वुड बी योर साइज जो कि आपने प्रेस को भिजवाना है, जहां से एक्चुअली डिजिटली इसके सारे आपके डिजाइन के प्रिंट्स निकलना शुरू हो जाएंगे. द अदर वे कुड बी कि लेट सपोज यू आर सेंडिंग दिस डिजाइन टू वन ऑफ योर क्लाइंट, वन ऑफ योर क्लाइंट नहीं बल्कि वन ऑफ योर फैक्ट्री जहां पे ये बल्क में प्रोड्यूस हो रहा है, लाइक सीक्वेंस में ये चलता जा रहा है एंड ये डिजाइन प्रोड्यूस होता जा रहा है. सो फॉर दैट पर्पज वो डिफरेंट साइजेस आपको बताते हैं कि हमारे पास जो ये मशीन चल रही है उसके लिए वी डिफाइन वी लाइक अ पैटर्न समथिंग लाइक 2000 पिक्सल्स बाय 1000 पिक्सल्स, समथिंग लाइक दिस, एंड विद द रेजोल्यूशन व्हाटएवर जो भी वो बताएं, एंड ग्रे स्केल के बजाय आरजीबी कलर्स, एंड वी डिफाइन ओके. सॉरी ये मैंने क्या कर गलत कर दिया, क्रिएट अ न्यू वन फाइल न्यू 2000 बाय 100 कर दिया, सॉरी 2000 बाय 1000 नॉट 100, ठीक है जी, 72 grayscale RGB, press OK, that's the size. अब बहुत सिंपल, पेंट बकेट पे जाएं, instead of going for the foreground, यहां से क्लिक करें pattern, pattern से यहां क्लिक करें, जो जो define आपने pattern बनाए हुए हैं वो सारी automatically इसको यहां से क्लिक करें और यहां पे apply कर दें, right? So let's undo first, पहले इसके लिए हम background तैयार करेंगे, that is alt plus backspace. अगर ये black के ऊपर print होता है तो
how would it looks like? Black के ऊपर this would be something like this. ठीक है, ये create new layer. यहाँ से आपने ये select किया, pattern selected, click, simple click, and that's what's the outcome would be something like this would be. ठीक है नहीं? And let's suppose अगर ये background is white, आप इसी के ऊपर एक नई layer create करें और इसमें control plus backspace के साथ that's the white color outcome. ठीक है नहीं? And let's suppose if that's not the required area and required is something like इसी के ऊपर एक और layer create करें और उसपे लगाएं gradient tool. Gradient tool, let's suppose multicolor, अगर आपका already जो fabric जिसके ऊपर basic print multicolor आ रहा है, and that's how can we create this with the gradient tool. आप multicolors यहाँ से pick करें, right? Multicolors यहाँ से कोई भी color, जो भी design आप pick करना चाहते हैं वो आप pick करें, and उसके बाद क्रिएट करें थर्ड लेयर के ऊपर यहां से यहां तक ग्रेडियंट. राइट, अब आप देखें व्हाट डज इट लुक्स लाइक. यहां से एक्चुअली अब गेम स्टार्ट होती है. ठीक है, अब आप इसको करें, दिस इज राइट नाउ 50% एंड लेट्स मेक इट फुल स्क्रीन, एंड फुल स्क्रीन के बाद अनदर फुल स्क्रीन, एंड इसको ऑफ करने के लिए कंट्रोल प्लस आर, रूलर्स भी गायब, सारे के सारे एफ प्रेस करने से फुल स्क्रीन हो जाता है, दोबारा एफ प्रेस करने से फिर फुल स्क्रीन, और दोबारा प्रेस करने से वापस आ जाता है. ठीक है, एफ इज द फुल स्क्रीन फर्स्ट एंड देन अनदर फुल स्क्रीन. नाउ लेट्स क्रिएट इट प्लस एंड प्लस, दैट्स द 100% राइट नाउ. मल्टी कलर्स पे जाके यू मस्ट हैव टू गिव इट अ ट्राई कि अच्छा जी, इफ मेरा पैटर्न अगर इस कलर के ऊपर आ रहा है तो डू यू थिंक दिस इज फाइन, एंड आप इस तरह करके मल्टी कलर्स के ऊपर इसको देखते जाए, देखते जाए, देखते जाए, दैट्स व्हाट योर पैटर्न इज. राइट, इस तरह करते करते आप अपने पैटर्न्स को डिफाइन करते जाएंगे. एट एनी मोमेंट ऑफ टाइम यू फाइंड आउट कि नो, अभी इसमें हल्का हल्का क्लैरिटी थोड़ी कम है, सो देयर इज नो प्रॉब्लम. यस, दैट इज समथिंग, इसी के लिए तो फैशन डिजाइनर्स बैठे हुए हैं, इसी के लिए तो ये सारे काम कर रहे हैं. सो लेट्स रोल बैक टू आर ओरिजिनल थिंग, एंड इंस्टेड ऑफ अप्लाइंग एनी थिंग हम यहाँ से इफेक्ट्स पे जाके डबल क्लिक करते हैं, एंड लेट्स मेक अनदर थिंग अप्लाई ऑन दिस, एंड दैट इज कॉल्ड अ ड्रॉप शैडो. ड्रॉप शेडो पे जाके जस्ट इसको इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर द 5-1 एंड सॉरी स्प्रेड इज 0 एंड साइज इज 1, बिल्कुल एब्सोल्युटली उसके साथ साथ हल्का सा शेडो डिफाइन करें, एंड लेट्स गो जूम इन अ लिटिल बिट मोर, और इसको गिव इट अनदर ट्राई. ड्रॉप शेडो पे डबल क्लिक करें, हियर इट इज द ड्रॉप शेडो पॉप्स अप, थोड़ा सा साइज को बढ़ाएं. Okay, so that means for the 3 it's not looking good, for 2 it's okay, and let's suppose 2 it's okay. Let's suppose now we are done with this, and let's make copy of this. Effects ke upar right click karein and copy layer style, ye layer style copy paste layer style, ye paste ho gaya, ye paste layer style, ye apply ho gaya, aur ye paste layer style, ये अप्लाई. ठीक है जी, नाउ अगेन गो टू दिस एडिट एंड डिफाइन पैटर्न. डिफाइन पैटर्न पे जाके लेट्स क्रिएट जो भी था हमारा, उसमें से एक और ऐड कर लें. गो टू द ओरिजिनल फाइल, डिलीट दिस वन लेयर वन. ठीक है, या इसको रहने दें फिलहाल, फॉर द टाइमिंग ऑफ कर दें, सो दैट के दोनों चीजें सामने हो. क्रिएट अ न्यू लेयर, और उसमें जाके यहां से इंस्टेड ऑफ ग्रेडियंट पेंट बकेट define in foreground to check pattern, select the 6th one now and click. Now what do you think? Let's make a full screen, and full screen, okay. F7 just open karein so that ke pehle ye tha, sorry wo to off, pehle ye tha, ab ye ho gaya. Oh, it's a little bit too much now. Zyada ho gaya. So that means now you have the choices. आप इसमें से जाएं और जाके अपनी मर्जी से अब आप अपने define करते जाएं, patterns different आएगा, right? So for example, let me start with another one. मैं इस recording को करता हूँ यहाँ पे pause. I'm pretty sure कि with the help of this basic tool, you will be able to understand how to apply patterns on your custom जो design की चीजें हैं उसके ऊपर. Now instead of going for this kind of thing, let's start with the flowers thing. ठीक है, सो